मेरे चैनल में और मैं हूँ नीलम और मैं हूँ निहारिका। तो फ्रेंड्स, आप सभी की मोस्ट रिक्वेस्ट पे मैं लेकर आई हूँ आज स्नीजिंग चैलेंज। चैलेंज। तो आप सबकी बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम आप स्नीजिंग चैलेंज कीजिए। तो मैं आज निहारिका के साथ ये चैलेंज करूंगी। तो अगर आपको ये चैलेंज अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना। और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हमने ये हैंकी ले लिया है और आज हम करेंगे स्लीपिंग चैलेंज एक ये मिर्च से। तो 3 राउंड होंगे। नोज में मिर्च देनी होगी और अगर उसे छींक नहीं आई तो देन फिर दूसरा ट्राई करेगा। तो पहले स्टोन पेपर सीजर कर लेते हैं। स्टोन पेपर सीजर, स्टोन पेपर सीजर, स्टोन पेपर सीजर। ये मम्मी यस। तो मैं पहले स्टार्ट करूंगी फ्रेंड्स। तो देखते हैं पहले कौन फर्स्ट राउंड में स्टार्ट कर रही हूँ। तो ये है मिर्च। तो देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैं चैलेंज कर रही हूँ, ये मेरे हस्बैंड बिल्कुल खिलाफ थे कि ये चैलेंज मत करो, फिर भी आपकी रिक्वेस्ट पे मैं ये चैलेंज कर रही हूँ। तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना। तो आप ज़्यादा बकबक नहीं करती हूँ और आपको ज़्यादा पकाती नहीं हूँ। तो मतलब कि चैलेंज स्टार्ट करते हैं। मेरी आंख में पानी आने लग गया है। मम्मी को छींक नहीं आ रही है, मुझे डर लग रहा है, मुझे नहीं आए तो क्या होगा। अगर आप भी करोगे ना तो आपको भी ऐसी हंसी आती रहेगी। मुझे नहीं आई अभी। अभी निहारिका करेगी। आपकी मिर्च कहाँ है निहारिका? मेरी मिर्च ये रही। मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं आपको पहले सूचित कर देना चाहती हूँ। हैंकी कहाँ है तुम्हारा? ये देखिए। फिर से ट्राई करते हैं। मेरे से नहीं हो रहा है, मैं नहीं कर पा रही। तो हमारे एक राउंड हो गया है और इसमें से किसी को भी पॉइंट नहीं आया है, चीख नहीं आई है। तो अब मैं सेकंड राउंड दोबारा ट्राई करती हूँ। तो ये है मिर्च। आने वाली है। ये छींक कम रही है, खांस ज्यादा रही है। आने वाली है।
जीतना है तो छिकानी पड़ेगी। अंदर की ऊपर दिखा के मुझे नहीं आएगी, मुझे लगता है मैं तो हारने वाली हूँ, मुझे नहीं आएगी। एक ही राउंड हुआ ना अभी तो। नहीं, ये दूसरा राउंड है और इस दूसरे राउंड में अब मेरी टर्न हो रही है, उसके बाद मम्मी की टर्न होगी। नहीं आ रही। तो फ्रेंड्स एक बार मुझे छींक आ गई है तो मैं सेकंड बार ट्राई करती हूँ। तो देखिए आ गई, मेरी जीत आ गई। मेरी तरफ से मम्मी ही विनर है, पर अभी हमारा थर्ड राउंड रह रहा है, इसलिए मैं करूंगी। 2 पॉइंट मेरे हैं और निहारिका के हैं 0। तो एक बार निहारिका और करेगी। फ्रेंड्स मुझे छींक नहीं आ रही है, मेरी तरफ से मम्मी जीत चुकी हैं। अगर वे अब एक और बार ट्राई करती हैं और उन्हें छींक नहीं आएगी तो भी वे विनर है, और छींक आ गई तो भी विनर है। और मैं फिर भी अगर मैं इसमें भी जीत जाऊं तो भी मैं तो मम्मी ट्राई राउंड्स में जीत चुकी हैं, और अगर इस 3 राउंड करे थे हमने फ्रेंड्स, तो 2 राउंड मैं जीत गई हूँ और निहारिका एक भी राउंड नहीं जीती। तो इसका मतलब तो मैं ही विनर हूँ। और आपको जैसा लगता है आप बताना कि कौन विनर है कमेंट करके। अरे क्या बताना, क्या विनर हो ही आप, है ना, बताने का क्या है इसमें, है ना। तो फिर चलो अब यहीं पे करते हैं वीडियो का एंड। और अब हम आपको मिलेंगे अपनी नेक्स्ट अच्छी सी चैलेंज या फिर वीडियो के साथ। आपको कैसे चैलेंज देखना है कमेंट करके ज़रूर बताना। और प्लीज़ मोस्ट रिक्वेस्ट चैलेंज था ये, तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना। तो मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।